स्वागत है मेरी एक और न्यू गेम प्ले वीडियो में। आज हम प्ले मोड खेल रहे थे ऐसे ही मजे के लिए। तो मेरे को यार इसमें ये स्ट्रॉन्ग होल्ड दिखा। मैंने कहा यार इसमें अपडेट आ गया, तो मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी थी। तो इधर फिर मैं स्ट्रॉन्ग ही होल्ड उतर गया। इधर साइड वो एरोप्लेन लेके भाग गया। पहले यहाँ पे थोड़ी यही तो होती है कि कुछ उठाओ ना उठाओ, हेलीकॉप्टर जरूर उठा लेना है बंदों को। तो उसने उठा के पहले ही भाग गया यार। और मैं ऐसे ही रैंडम मारता रहा। अगर वो ब्लॉक वाली गन होती तो उससे मर जाता वो बंदा। और मेरे बंदों के पास थी लेकिन उनको कुछ दिख ही नहीं रहा था। तो इधर से मैं आया लूट वूट करने के लिए। और देखिए फिर क्या होगा आगे वीडियो। मतलब मेरा इधर एक बंदा ही ख़त्म हो गया। मैं तो इसको बचाने के लिए कूदा भी। मैंने कहा कूदा इधर से जंप। मैंने कहा इधर से निकल जाएगा बाहर, तो भाई निकलता ही नहीं है इधर से बाहर। अच्छी बेयरिंग कर रखी है ना। देखो क्या क्या चेंजेस आए हैं। तो इधर से सीधा चलते हैं बंदों के ऊपर। इधर एक फोर्ट वोट था। ये वाला गन बढ़िया है। और फोर्ट को भी मार दिया। अब तुम्हारे भाई का हो गया एक किल बोले तो ओपनिंग वो हुई थी। अब 48 बंदे बचे हुए थे। और आप देखना तुम्हारे भाई कैसे कुछ बच्चे बंदे मारे। एक इधर रियल बंदा था, वो मैं उसको ही देख रहा था ना। इधर मिस्टर चौधरी जो प्लान पे सबसे ऊपर नाम था उसका। अब इधर से मैं कूदे, वो बंदा मेरे बंदे ने नॉक कर दिया मिस्टर चौधरी को। और मिस्टर चौधरी तुम मर गए गुरु, तुम मर गए। अब इधर देखो वो बंदा था, उसको डैमेज पड़ेगा इससे, बड़ा डैमेज। बोर्ड देखना कैसे बोर्ड कैसे आते हैं देख लेना। बोल ही ना पा रहा था मैं। बोट आया। और अब सीधा इधर एक बंदे फाइट कर रहे थे, तो मैंने कहा वो नीचे ही लग गया। अब मेरा स्प्रे अगर आपको अच्छा लगे, अगर आपको मेरा स्प्रे अच्छा लगा तो अभी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और उधर भाई ने तुम्हारे ने बंदा नॉक कर दिया था। मैं इसको फिनिश करने की फुल ट्राई कर रहा था और उसने वही डैमेज दिया भाई मेरे को। सो तुम्हारा भाई कवर में बोलते। अब देखना बोट भी उसी टाइम आएंगे जिस टाइम बंदे मतलब फाइट कर रहे हो। देखो बोट भाई सब जरा से ही बच गया मैं आरपीजी से। तो उसको उनको भी मारेंगे। लगातार आरपीजी फायर कर रहा था मेरे ऊपर। और उसने अपने बंदे को रिवाइव नहीं किया मेरे को मारने के चक्कर में। लोल M4 की गोली ख़त्म हो गई यार। और ये प्लान अपना ही आ गया, अपने ही बंदे आ गए। लेकिन ये साले हरामी थे, ये भाग जाएंगे लेकिन बाद में एक अपना भाई रिवाइव करेगा। Let's go. तो मैं इन बंदों को मारने के लिए उतर गया, लेकिन ये बंदा मेरे को उतर ही नहीं रहा था, कोई साथ ही नहीं दे रहा था। लेकिन एक नंबर भाई मेरे को बाद में रिवाइव करेगा। तो उसमें फिर मेरे दोस्त बन गए। SBG जो ऊपर मर गया भाई। अब एक और बंदा बचा होता, इनका पूरा स्क्वाड में खा जाऊंगा। मतलब एक बंदा वो भी नॉक होगा ना। डैमेज पड़ा थोड़ा सा, अब वो भाग जाएगा। अब वो डैमेज गोली चला रहा था। बंदा मर गया, पर उसने भी अच्छा खासा डैमेज दे दिया। अगर मैं बच जाऊंगा मरने से। ओ भाई साहब, इसको अब लूट उट की इससे थोड़ी बहुत, मतलब इसके पास सही लूट थी तो मैंने इससे ही ले ली। फिर वो
3x लगाया और वो प्लेन आ रहा। अब नहीं बंदा मरने के लिए आ रहा। वो लॉक किया तुम्हारे भाई और ये तार दिया उनको। और एक बंदा नॉक हो गया। अच्छे खासे किल मिल गए मुझको इधर, तो इन बंदों को मार देंगे। और ज़्यादा अच्छे बंदे बचे हुए नहीं थे। अगर एक बंदा था तो मैंने ऐसे रैंडम मार दी उधर भी। मैंने कहा एक आदमी मर जाए तो क्यों, तो मर ही जाए। अगर रियल बंदे थे तो उनको निपटाएंगे। और उस बंदे ने भी आरपीजी चलाई थी लेकिन उसकी उधर लग गई रिज में। हाँ मैं अभी नॉक हो जाता इधर। अच्छे खासे बंदे आए गए थे और उनको अभी मारेंगे। और देखिए इधर बंदे फुटस्टेप आ रहे थे तो मैंने सोचा इसके अंदर होगा, लेकिन इसका अंदर नहीं था। लेकिन 4 नंबर भाई जो अपना सही जगह ले हुआ था ये मर गया। अब वो एक बंदा फिनिश हो गया इनका, वो भी मर गया। लेकिन मैं भी नॉक हो गया, उसने भी चला दी थी ना। तो अपना ये 4 नंबर भाई बहुत बढ़िया था और इसने रिवाइव दिया मेरे को। तो अब ये बंदे भी नॉक हो गए मेरे, तो मैंने इनको रिवाइव दिया। और 4 नंबर भाई भी नॉक हो गया तो उसको भी मैंने तो रिवाइव दिया। और फिर चलते हैं सीधा बंदे मारेंगे। और अपना ही चिकन डिनर था इस गेम में। वो बंदा था एक साइड में, उसको फिनिश करेंगे। वो मर गया। कमरे में और बदला बोलते भाई ने रिवाइव किया, भाई को रिवाइव कर दिया। भाई देख लेना अगर तुम वीडियो अगर देखनी हो तो। इधर से चलते हैं सीधा बंदों पे। और इधर मैंने एक गाड़ी की क्लिप डाली है, वो दूसरे गेम की थी। इसमें भाई साहब ये गाड़ी देखो जलवा यार। अब मैं गाड़ी की ड्राइविंग पे बैठ गया, चिल्लो भाई साहब, मजा ही आ गया यार। मजा ही सा आ गया इस वाले गेम में। इसमें भी चिकन था लेकिन इसमें ज़्यादा किल हुआ नहीं था, तो मैंने दूसरा मैच लगाया, उसमें सही अच्छे किल हो गए तो मैंने फिर डाल दी वही वाली वीडियो। देखिए फिर इधर एक बोट था, डैमेज दे रहा था तो मेरे को, और वो मर गया फिर। और ज़्यादा 2 बंदे बचे हुए थे और दोनों बोट थे, तो अपना चिकन डिनर हो गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। और आप अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी हो तो शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में। अगर आपको थोड़ा सा भी इंटरटेनमेंट हुआ उस वीडियो से तो एक बार शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ में। और इस खतरनाक से कुछ ज़्यादा बंदे खास आते नहीं हैं, ऐसे ही बंदे थे। तो अपना चिकन डिनर हो गया। एक बंदा बचा था, वो जॉन से मर गया और अपना चिकन डिनर बोलते। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। अंदाजे से मारते हैं। वो लगा दिया है जोन मेरा ना हो गया।